वीवो की है टाइप सी केबल। ये वन प्लस का फ़ोन है, इसके अंदर बात कर करेगा। दूसरा मॉडल है, इसके अंदर इसके बाद जैसे ही पागल है दिल दीवाना है, दिल तो पागल है दिल दीवाना है। पहली पहली बार मिलाता है यही, सीने में फिर आग लगाता है। धीरे धीरे प्यार सिखाता है यही, हंसाता है यही, यही रुलाता है। दिल तो पागल है दिल दीवाना है।